गर्मियों में ये संतरे की क्रीम आपको गोरा बनाएगी। ये आपकी स्किन को लाइटिंग, वाइटिंग और ब्राइटिंग बनाएगी। ये आपकी स्किन पर रिंकल, फाइन लाइन या किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हो, ये क्रीम उन्हें दूर कर देगी। इससे आपकी स्किन फेयर ग्लोइंग हो जाएगी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको संतरे की क्रीम बनाना बताऊंगी। इसको विटामिन सी क्रीम भी कहते हैं क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है। तो इस क्रीम को बनाने के लिए हमें चाहिए एक संतरा। संतरे को अब हम छील लेंगे। संतरे में विटामिन सी, मिनरल्स, एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी फंगस तत्व होते हैं जो स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। ये स्किन के कोलेजन को बढ़ाकर स्किन को टाइट करने में मदद करता है, जिससे आप यंग दिखेंगे। ऑरेंज का हमने छिलका उतार लिया है। ऑरेंज का अब हम जूस निकालेंगे। इसको हमने कट कर लिया है। इसका हम अब छान कर जूस निकाल लेंगे। संतरा न केवल हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा है बल्कि हमारी त्वचा के लिए भी लाभदायक है। संतरा मुहासे, रिंकल और फाइन लाइन से निपटने में मदद करता है। यदि आपकी एज 30 है तो आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। ये आपके डार्क सर्कल, आँखों के आसपास रिंकल को दूर करता है, आपके चेहरे को चमकदार बनाता है। ये हमने सारा जूस निकाल लिया है। इसमें से हम 1.5 चम्मच जूस लेंगे। ये हमारा ग्लिसरीन है, हम इसको 1 चम्मच लेंगे। अब हम लेंगे 1 चम्मच ऑरेंज ऑयल। ये ऑरेंज ऑयल मैंने घर में बनाया है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ऑरेंज ऑयल हमारी स्किन में ग्लो लाता है। ये दाग धब्बों को दूर करता है, चेहरे पर निखार लाता है। ये हमारा एलोवेरा जेल है, इसको हम 2 चम्मच लेंगे। अब हम सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम जब तक इसको चलाते रहेंगे जब तक कि ये अच्छा क्रीमी टेक्सचर ना हो जाए। ये हमारी ऑरेंज क्रीम बनकर तैयार हो गई है। इस क्रीम को एयर टाइट कंटेनर में 8 से 10 दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं। क्रीम को आप फेस और नेक पर अच्छे से अप्लाई करें। आपको 5 से 10 मिनट अच्छे से मसाज करनी है और 2 घंटे बाद नॉर्मल वाटर से फेस को धो लीजिए। संतरे में विटामिन सी, मिनरल्स, एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी फंगस तत्व होते हैं जो स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। ये स्किन के कोलेजन को बढ़ाकर स्किन को टाइट करने में मदद करता है, जिससे आप यंग दिखेंगे।